भाई घंटों बजा देता है, बजा दे, क्यों बजा ऐसे रुक रुक के बजा। हरि ओम। बोलिए विघ्न विनाशक गणेश भगवान की जय। बोलिए आदिशक्ति नौ दुर्गा मैया की जय। बोलिए बटुक महाराज की जय। बोलिए यज्ञ भगवान की जय। बोलिए आदिशक्ति नौ दुर्गा मैया की जय। बोलिए अन्नपूर्णा भगवती की जय। चलिए भाई सब लोग प्रेम पूर्वक भोजन करिए। चलिए चलिए बस करिए बस करिए अच्छा बच्चे ऐसा करें अब खा बिटिया खा बहुत भोजन करा दें। अब भोजन कराए के बाद इनका दक्षिणा दे लें, शुभित हो लें तब आरती करेंगे। चाहे वही आरती करावे लगा तब हम लड़के सब खाएंगे भोजन हो जाएंगे। इनका भोजन करा के दक्षिणा दे दें तब आरती, ठीक है। आओ भाई चलिए।